दोस्तों ये है सुखोई Su-30 MKI भारतीय वायुसेना का सबसे तेज उड़ने वाला लड़ाकू हवाई जहाज, जिसकी गति यानी स्पीड 2450 किलोमीटर प्रति घंटा है। इस वजह से सुखोई Su-30 MKI भारतीय वायुसेना के सबसे तेज उड़ने वाले लड़ाकू हवाई जहाज में नंबर 1 पर आता है। इस लड़ाकू जहाज को रशियन कंपनी सुखोई ने बनाया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के लाइसेंस के अंतर्गत भारतीय वायुसेना के लिए इस विमान को बनाया गया है। इस एक लड़ाकू हवाई जहाज की कीमत 459 करोड़ भारतीय रुपए या फिर 62 मिलियन US डॉलर्स है। भारतीय वायुसेना के पास 260 सुखोई Su-30 MKI है, जिसकी कुल कीमत 1,19,496 करोड़ भारतीय रुपए या फिर 16.12 बिलियन US डॉलर्स होती है।